सो गाइस यार, आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस छोटे से डब्बे को, जो कि आप लोग देख सकते हो ब्लैक कलर में है। और गाइस यहाँ पे लिखा हुआ है टिकॉन ईयरफोन। तो गाइस यार, इसके अंदर है एक ईयरफोन। तो यहाँ पे आप लोग इसका मॉडल देख सकते हो EP93। और गाइस फटाक से हम लोग इस बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो यहाँ पे रखा हुआ देखने को मिल जाता है ये ईयरफोन, जो कि लाइफ टाइम वारंटी के साथ आता है। और गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये एल शेप में इसका 3.5 mm जैक। और गाइस यहाँ पे ये दोनों बर्ड जो कि ग्लॉसी फिनिश में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और गाइस यहाँ पे आप लोग इसका जो ये देख सकते हो वायर क्वालिटी ये भी सही है। और गाइस यहाँ पे एक बटन और माइक्रोफोन। सो गाइस यार, यहाँ पे पीछे टिकॉन का ब्रांडिंग। और गाइस ये आपको देखने को मिल जाएगा 200 से 250 के अंदर। सो गाइस वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ यार एक लाइक कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।